special moment in Comic Con Express Mumbai now. We have the privilege of having with us the renowned artist and writer and the creator of characters which are really memorable, like Dabbu and Bahadur. We have Mr. Abid Surti. Please welcome him with a huge round of applause. Hello, sir. Would you take a seat? Would you consider yourself an author first, or a painter, or a cartoonist? Basically, I am a painter, and my new exhibition is ready. Shortly, it will be exhibited in Bombay, Delhi, Bangalore, and Kerala. So, were you a creative child? What did you write, draw when you were a young man? I started writing, not with a poem or a short story. I straight away wrote 500 pages novel. So that was my first book, The Fallen Angels. Title is Fallen Angels. In Hindi it is Tute Huve Farishte. In Gujarati it is Tutela Farishta. Most people here know you more for your cartooning work, right, rather than for writing. Could you tell us a little bit more about your career as an author? About your career as an author. Career as an author. I took it up writing because I needed money to paint. I did not have money for canvas. I did not have money for colors. So I had to create some source of income. So I started writing. And when I set to write, I felt that yes, I can write it. And what Obama said a couple of years back, you can, that I read it in Sharad Babu's novel, Sharad Chandar, the writer of Devdas. He had given this slogan, you can, I got it from there. So first thought that came, that if Sharad Babu can write, if Ravin Babu can write, if Premchand can write, why can't I? I can. So I wrote 500 pages book, the first novel. Sir, how did you come up with the character Dabbuji? And why do you think he was so popular? If you remember, Lakshman had a character called Common Man. So I thought that if I want to do something beyond Lakshman, that what I thought, my feeling, then I have to go beyond common man. And beyond common man is uncommon man. So Lakshman's common man, he is just quietly watching whatever is happening in any corner of Bombay or India or house or office. My character, he does not watch. वो जहाँ भी जाता है अपनी टांग अड़ाता है और उसकी टांग फंस जाती है, सर पीटता है, लेकिन वो टांग अड़ाना नहीं छोड़ता और साथ में वो अपना एक मैसेज भी छोड़ कर जाता है. You will be surprised to know कि इसका जो फैन सर्कल जो था, डब्बू जी का फैन सर्कल, जिसमें ओशो वॉज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फैन, इट इज रिकॉर्डेड इन हिज टेप्स. वो क्या करता था कि जब उसका प्रवचन चल रहा है सत्संग, और कहीं लगता है कि थोड़ा बोरिंग हो रहा है, डल जा रहा है, तो वो कहेगा लेट्स सी, चलो देखते हैं इस हफ्ते डब्बू जी क्या कहते हैं. देन ही विल पिक अप डब्बू जी ओशो एंड ही विल इंटरप्रेट इट इन ए डिफरेंट वे. Because Dabbuji was, I was writing it on two levels. One was for the masses, and another undercurrent, which was caught by the intellectuals like Osho or any other people, learned people, they used to pick up that idea. For example, one idea of Dabbuji, that Dabbuji bazaar se ek murga, a chicken, मुर्गा हलाल करके घर ले जा रहा है.
सेलिब्रेशन करने के लिए, बकरीद का टाइम था, तो वो अपने घर मुर्गा हलाल करके ले जा रहे हैं और चील ने झपट्टा मारा, चील ने झपट्टा मारा, लेकर बैठ गई ऊपर छत पे जाके, तो डब्बू जी डांस करने लगे, तो पीपल अराउंड दे वंडरिंग के रे इतना एक किलो का मुर्गा चील लेके ऊपर बैठ गए, डब्बू जी डांस कर रहे हैं। तो डब्बू जी ने कहा, देखो उसके पास मुर्गा है, मेरे पास तो रेसिपी तो मेरे पास है। नाउ ओशो, दिस वाज वन लेवल, ओशो इंटरप्रेटेड इट के आज जो है धर्म के मुर्दे लेकर हम लोग बैठे हुए, धर्म के मुर्दे, मुसलमान है तो मेरा इस्लाम, ये हिंदू है तो मेरा हिंदू धर्म, सब ये धर्म के मुर्दे लेकर बैठे हैं। धर्म की रेसिपी तो किसी संत के पास है। Now tell us a little bit about the creation of Bahadur and was it a conscious effort to make him so socially relevant? जब बहादुर का जो कॉन्सेप्ट क्रिएट किया गया था वो दौर अलग था, वो लोग भी अलग थे, इस माने में कि they had the feeling for the nation, the editors had the feeling for people, कि भाई हम कुछ करें, नया करें, ये कब तक फैंटम टार्जन और मैंड्रेक द मैजिशियन कब तक पढ़ते रहेंगे, ब्रिटिशर चले गए, ये कॉमिक छोड़ गए हमारे माथे पर, दे वॉन्टेड टू डू समथिंग यूनिक, सो दे अप्रोच मी, आई एम टॉकिंग अबाउट 60s एंड 70s एंड 80s, दैट पीरियड। डब्बू जी के लिए भी इसी तरह मुझे बुलाया गया था, बहादुर के लिए भी इसी तरह मुझसे कहा गया कि देखो ये कॉमिक जो है टार्जन है, ये है वो है, यही चल रहा है, आप कुछ नया दे सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल दे सकता हूँ। And everything was finalized. I started thinking. तो जैसे इस दौर में हमारा जो प्रॉब्लम जो है वो टेररिज्म है, उस दौर में बैंडिट्स डाकू जो थे वो हमारा प्रॉब्लम था, कि डाकू आते थे गाँव में, जैसे हम लोग पिकनिक पर जाते हैं वैसे डाकू लोग पिकनिक पर जाते थे, कि भाई आज चलो इस गाँव को लूटना है, तो सवेरे से गए, आराम से बैठे, खाना वाना खाया, गाँव को लूटा और चले। तो ये पोजीशन इंडिया की भी थी और लोगों की भी थी, तो मैंने सोचा कि ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है, व्हाट इज द मतलब, देयर हैज टू बी सम सॉल्यूशन, टू फाइंड द सॉल्यूशन यू हैव टू गो डीप इनटू इट। तो मुझे पता चला कि भाई हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इतना कमज़ोर है कि आज तो हमारे पास मोबाइल है और इंटरनेट है और काफ़ी कुछ सुविधा है, एक सेकंड में हम पहुंच सकते हैं अमेरिका। तब ये था कि पुलिस के पास ही टेलीफोन नहीं था और 100 गांवों के बीच 100 विलेजेस में एक पुलिस चौकी, तो बैंडिट्स न्यू इट कि भाई ये लोग पुलिस तक पहुंचेंगे और पुलिस आएगी तब तक 24 घंटे गुजर जाएंगे, तो 24 घंटे गुजर जाएंगे तो आराम से पिकनिक पर जा रहे हो, ऐसे जाओ खाओ पियो मज़े करो। तो इस तरह ये धीरे धीरे स्टडी करता गया, फिर किताबें पढ़ी मैंने बैंडिट्स की लाइफ पर कि भाई इन लोगों की ज़िंदगी क्या होती है, ये भी क्यों डाकू बनते हैं, क्या है, उस ज़माने के डाकू भी थे तो थोड़े शरीफ थे, आज जैसे नहीं थे, आज तो 2G वाले बन गए। तो जैसे मानसिंह जो था तो ही यूज़ टू कई हज़ार लड़कियों की शादी करवाई, कईयों को दहेज दिया, काफ़ी कुछ किया था उसने, हालांकि था तो डाकू ही रॉबिनहुड की तरह। तो ये सारी स्टडी, उसमें एक किताब मुझे मिली, मुझे अब तक याद है, दिस अमिताभ बच्चन की बीवी जया भादुड़ी, उसके फादर ने लिखी है, हर फादर हैज रिटन ए ब्रिलियंट बुक ऑन चंबल, सो ऑल दिस बुक्स आई रेड एंड देन आई क्रिएटेड ए कैरेक्टर, कि भाई सॉल्यूशन मुझे मिल गया, सॉल्यूशन ये मिला कि वी शुड नॉट डिपेंड ऑन द सिस्टम, बिकॉज सिस्टम की भी अपनी मजबूरी है, एवरी टाइम यू कैन नॉट ब्लेम गवर्नमेंट,
और गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं किया तो किसी और को ब्लेम किया, किसी और को नहीं किया तो ये ब्लेमिंग गेम जो है ना, दैट आई वांटेड टू स्टॉप। तो सॉल्यूशन ये निकला कि भाई हर गांव में अपनी सुरक्षा का इंतजाम होना चाहिए, और इसीलिए उसमें से बहादुर ने जन्म लिया। अब बहादुर का लोग पूछते हैं कि बहादुर का जो ड्रेस है वो आपने क्या सोचकर बनाया? तो जो कुछ भी बहादुर के साथ जुड़ा हुआ है उन सब में गहरी सोच भी लगी हुई है। जैसे बहादुर का जो कुर्ता है वो सैफरन है। सैफरन मैंने कलर इसलिए चुना कि उस दौर में सैफरन वॉज द सिंबल ऑफ इंडिया। आज तो भाजपा वालों ने हाईजेक कर लिया है सैफरन कलर, लेकिन उस दौर में इट वॉज द सिंबल ऑफ इंडिया। जैसे ग्रीन कलर तो सिंबल ऑफ इस्लाम, तो सैफरन हमारा कलर था, तो इसलिए बहादुर को मैंने सैफरन कुर्ता पहनाया और नीचे मैंने जीन्स दी है। हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था और प्रोग्रेस की ओर आगे बढ़ रहा था, तो जीन्स वॉज ए सिंबल ऑफ प्रोग्रेस ऑफ वेस्ट, कि भाई वेस्ट कितना आगे साइंस में और निकल चुका है और हमें भी वहाँ पहुँचना है। तो दिस वॉज ए कॉम्बिनेशन ऑफ ईस्ट एंड वेस्ट। देन वन मोर एलिमेंट आई एडेड वॉज बहादुर्स गर्लफ्रेंड, उसका नाम था बेला, बहादुर्स गर्लफ्रेंड। एंड इन दोज डेज व्हेन आई सिट टू थिंक, तो मैं ये हमेशा ये सोचता हूँ कि भाई मैं नया क्या दे रहा हूँ। जैसे मैंने पेंटिंग में आप लोगों को बताया कि एवरी टाइम आई वेंट फॉर समथिंग न्यू, समथिंग डिफरेंट, नॉट टू डू द सेम थिंग विच पीपल आर डूइंग इट और विच इवन आई एम डूइंग इट, आई वॉन्ट रिपीट इट, एक्सेप्ट माई वाइफ आई विल नॉट रिपीट इट। सो इन बहादुर बेला'स रिलेशनशिप आई नेवर वॉन्टेड टू हैव दैट ऑर्डिनरी रोमांस, सो आई मेड देम लिविंग इन रोमांस, जो आज अभी आप फैशन में आया हुआ है। Would you like to see your comics, comic creations in other mediums like TV or film and stuff like that? Yeah, there are plans being worked out to make a film on Bahadur, and it will be announced shortly. There were many Bahadur's fans in film industry also. Other day, about 3-4 days back, I was watching Shah Rukh Khan's interview about Ravan. So the question was asked, how were you inspired to make a comic-like hero? So he said, I was reading Abid Surti's Bahadur, and that inspired me. I met in one function Aamir Khan. That was the first introduction. He said, Abid, I am your fan. I have been reading from my childhood. So many fans are there. They all wanted to make a film, but somebody else has taken the right, and now they are making it with big budget, about 50 crores budget, and it will be shortly announced. Thank you, Mr. Abid Surti. Thanks a lot for coming here and gracing the event with your presence. Pleasure.